सभी भाइयों ने राम राम। भाई आज अपने ट्रैक्टर पर लगाने जा रहे हैं सलेंसर है, जो आपने दिखा दूंगा अभी टाइटल में मेरा पार्ट दिया होगा। जो आप लगाएंगे इसके ऊपर सलेंसर आज फिट कराएंगे। साउंड चेक करके बताइए किसी की साउंड आवे, फिर लगावाएंगे इस पे सलेंसर। आज वाले वीडियो में सलेंसर की आवाज़ चेक कराओगे थे ने जो हमने बनवाया था, अभी देख लेना। ये है भाई वो सलेंसर है, एक ओरिजिनल सलेंसर है कंपनी फिटेड है, और एक अपने बनवाया था वो सलेंसर है। अब इसके ये जो बनवाया था ये सलेंसर ही फिट कर देते हैं, और फिट करते हैं पहले इसको इसके अंदर डाल देते हैं। डाल दिया भाई, यार लुक चेक करो, ट्रैक्टर में डाल दिया है सलेंसर। साउंड चेक कर लिए, चेक नाउ साउंड, साउंड चेक करो।